यह वीडियो केवल शैक्षिक और सूचना उद्देश्य के लिए है। इसमें दिखाए गए केस केवल परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णयों के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। इसमें दिए गए सभी केस के निर्णय केवल सामान्य जानकारी के लिए हैं। हम किसी भी कानूनी मामले में व्यक्ति की राय या निर्णय के लिए जिम्मेदार नहीं है। यह वीडियो कानूनी सलाह का विकल्प नहीं है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। हमारे सामाजिक जीवन में बातचीत या संवाद एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। विराम अंग्रेजी में जिसे हम नेगोशिएशन कहते हैं, उसका आज के दौर में अच्छा खासा बोलबाला है। विराम दरअसल बातचीत एक कला है, ये सब जानते हैं, लेकिन यह आज नौकरी से लेकर घर परिवार, देश विदेश, उद्योग व्यवसाय आदि के क्षेत्रों में सभी की वस्तुस्थिति के निर्धारण का आयाम बन चुकी है। विराम खासतौर पर दो लोगों के बीच आपसी संबंधों में निरंतरता के लिए संवाद या बातचीत एक सबसे अहम कारक होता है। विराम जैसे ही संवाद खत्म या कम हुआ, रिश्तों में गर्माहट कम होने लगती है। विराम और संवाद के ही अभाव में कई बार संबंध खत्म होने की भूमिका भी छिपी होती है। विराम जबकि सिर्फ इसी के एक सिरे को पकड़कर रिश्तों की कमजोर होती डोर को भी फिर से जीवन दिया जा सकता है। विराम मगर यह भी सच है कि एक अंतर्मुखी व्यक्ति के लिए बातचीत आसान मसला नहीं है। विराम सवाल है कि एक व्यक्ति अंतर्मुखी बनता कैसे है। बातचीत को श्रेष्ठ बनाने के उद्देश्य से बालपन से ही स्कूलों में कविता पाठ, वाद विवाद, लेखन पाठ जैसी प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती रही हैं। विराम व्यावसायिक शिक्षा के क्षेत्र में तो इसके लिए विशेष कक्षाएं भी लगाई जाती हैं। विराम पैरा यानी बिना किसी लाग लपेट के यह कहना अनुचित नहीं है कि हम सभी को अपने अपने स्तर पर इस कला को विकसित करना चाहिए। विराम इसमें सबसे जरूरी है अपने संकोच को किनारे रखना, क्योंकि इसके बिना न तो संवाद की राह तैयार होगी और न ही इसके जरिए जीवन का विस्तार होगा। विराम आज भी ग्रामीण इलाकों में ऐसी महिलाएं जरूर मिल जाती हैं जो अन्य महिलाओं के बीच आपसी मसलों को बातचीत से सुलझाना जानती हैं। विराम हालांकि उन्होंने किसी प्रबंधन संस्थान से न तो कोई डिग्री ली है होती है। विराम और न ही कहीं से कोई प्रशिक्षण लिया होता है, लेकिन उनका आत्मविश्वास, बोलने की कला और दिमाग की स्थिरता उन्हें मसलों को सुलझाने तक लेकर जाती हैं। विराम बड़े बड़े प्रबंधन संस्थानों ने ऐसी व्यवस्था की है और इसी के तहत चलते हैं कि जो बच्चे उनके यहाँ पढ़े वे इतने पारंगत हो जाएं कि किसी भी तरह की समस्या, समझौता या अन्य किसी व्यवसायिक उद्देश्य को पाने के लिए बातचीत की कला में माहिर हो जाएं। विराम बातचीत की कला में सबसे जरूरी चीज यह है कि शुरुआत कैसे हो। यह शुरुआत हमारे सामाजिक जीवन से ही जुड़ी होती है। विराम बच्चों को समझने से अलग किसी कोने में खड़ा या फिर आपस के माहौल से कटा हुआ रखना ही पहली गलती होती है। विराम सच यह है कि वे जितना समाज से जुड़ेंगे, उनकी इस कला को उतना ही निखार मिलेगा। विराम पैरा समाज हमें अलग अलग विचारधारा, लोगों और ज्ञान से अवगत कराता है। विराम बातचीत को
उत्कृष्ट बनाने में समाज का महत्वपूर्ण योगदान है। विराम। दूसरी चीज है पारिवारिक रिश्ते। विराम। अकेलापन व्यक्ति को और अंतर्मुखी बनाता है। विराम। इसलिए अकेलेपन को दूर करने के हर उपाय करना चाहिए। विराम। और परिवार के नजदीक रहना चाहिए। विराम। माता पिता को चाहिए कि वे कई बार नाहक की हद तक अपने व्यस्त जीवन से कुछ पल निकालकर बच्चों को दे, ताकि उनकी भी चिंताओं और कुंठाओं का निराकरण हो। विराम। सच यह है कि माता पिता अनपढ़ ही क्यों ना हो, उनके साथ का वार्तालाप और जीवन के उनके अनुभव को बातचीत की कला में शामिल करना बड़ा अद्भुत अनुभव होता है। विराम। यह ऐसा तीर है जो कभी भी खाली नहीं जाता। विराम। इसके अलावा चाहे लड़का हो या लड़की, मित्रता हमें एक दूसरे के करीब लेकर जाती है। विराम। मगर इसके साथ ही मित्र के गुण और अवगुण दोनों को ही साथ लाती है। विराम। सामाजिक दायरा बढ़ाना अच्छी बात है, लेकिन ऐसे मित्र बनाने की जरूरत है जो हमारे गुणों को बढ़ाने का काम करें, न कि घटाने का। विराम। जब हम किसी से मित्रता करते हैं तो हमें रोज एक नया अध्याय सीखने को मिलता है। विराम। मित्रता में गुणों को सीखना चाहिए। विराम। साथ ही मित्र के साथ संवाद का कौशल बढ़ाने की कोशिश लगातार करना चाहिए, क्योंकि एक मित्र से ही हम खुलकर अपने भीतर उमड़ घुमड़ रही बातें बिल्कुल सहजता से कर सकते हैं। विराम। अर्थ यह है कि मित्रता बातचीत के कौशल को बढ़ाने का एक महत्वपूर्ण साधन है। विराम। एक और बात है कि स्कूली शिक्षा ही नहीं, बल्कि कॉलेज और विश्वविद्यालय के स्तर पर भी लगातार अध्यापकों के सहयोग से पाठ्यक्रमों को इस तरह से निर्धारित किया जाने लगा कि जरूरत है कि विद्यार्थियों को बातचीत का अवसर विराम मिलता रहे। विराम। याद रखने की जरूरत है कि जीवन में वही सफल होते हैं जो बातचीत के माध्यम से काम निकालना जानते हैं। विराम। एक देसी कहावत याद आती है कि बोलने वाले के ही बैर निकलते हैं। विराम। मगर सच यह है कि बोलना काफी नहीं होता है, क्योंकि इस जगह कितना बोलना है और कैसे अपनी बात को रखना है, इसका सामंजस्य बिठाना अपने आप में एक दुष्कर कार्य है। विराम। जो यह इतना ही कठिन नहीं है कि हम इसे सीख ना पाए। विराम पैरा। अगर हम अपने सामाजिक दायरे को सीमित न रखें और कुछ नहीं तो अपने कार्यस्थल, शैक्षणिक स्थल और मित्र समुदाय में ही वार्तालाप करें, संवाद की डोर को मजबूत करने की कोशिश निरंतर करें, तो यह काफी हद तक हमें प्रशिक्षित कर सकता है। विराम। आज के इस भाग दौड़ के जीवन में अगर कोई हमसे थोड़ी सी भी बातचीत कर ले तो यह काफी है। विराम। तात्पर्य यह है कि अपने आप को संवाद की कला में पारंगत बनाकर अपने जीवन को नई रंगत दिया जाना चाहिए। विराम पैरा। भाषा और जातीय अस्मिता के संरक्षण का सवाल राज्यों की राजनीति में भाषा संघीय व्यवस्था के मूल्यों से टकराने लगता है। विराम। भाषाई पहचान के आधार पर कुछ राज्यों में स्थानीय बनाम बाहरी का संघर्ष गहरे गांव छोड़ चुका है। विराम। पर अपनी भाषा की सुरक्षा
और संवर्धन का सरकारी दायित्व अपनी जगह बना रहता है विराम। महाराष्ट्र सरकार का ताजा फैसला उसी दायित्व के तहत लिया गया है विराम। महाराष्ट्र सरकार ने आदेश जारी किया है कि वहां के सभी सरकारी और अर्ध सरकारी दफ्तरों में अधिकारियों को मराठी भाषा में बात करना अनिवार्य है विराम। अगर कोई व्यक्ति इसका उल्लंघन करता पाया जाता है तो उसके विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्यवाही की जाएगी विराम। दरअसल पिछले वर्ष स्वीकृत मराठी भाषा नीति में भाषा के संरक्षण, संवर्धन, प्रसार और विकास के लिए उठाए गए कदमों को आगे बढ़ाने के लिए सभी सार्वजनिक मामलों में मराठी के उपयोग की सिफारिश की गई थी विराम। इसकी चिंता समझी जा सकती है विराम समाप्त।